बरसात की ठंडी रात थी। एक बूढ़ी बिल्ली, अकेली, ना कोई अपना, ना कोई सहारा, उसके पास खाने को बस एक आखिरी दाना बचा था। तभी दरवाजे पर एक घायल चिड़िया कांपती हुई आ गई। भूख लगी थी, लेकिन दिल ज्यादा बड़ा था। बिल्ली ने अपना आखिरी दाना भी दे दिया। अगली सुबह कुदरत ने उसका जवाब दे दिया, जो दिल से देता है वो कभी भूखा नहीं रहता। बिल्ली ने मेरी मदद की, आज बिल्ली की मैंने मदद की। अब आप लोगों की बारी है दोस्तों, आप लोग मेरी मदद करो। और हाँ दोस्तों, एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना।